सुनना मेरे यार, ना तो ये समाज के दुश्मन है और ना इनके हाथ में हथियार। तो क्यों करता है तू इन पे वार? कभी पत्थरों से तो कभी लातों से। ये तो अपना दर्द भी बयां नहीं कर पाते बातों से। इंसान हमेशा कहता है कि जियो और जीने दो, पर अक्सर ये बात भूल जाता है कि सिर्फ इंसानों को नहीं, इन बेजुबान जानवरों को भी जीने दो। सुनना मेरे यार,